हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। एंड आज जो मैं रेसिपी आप सभी के लिए लेकर आई हूँ वो है वेरी बेनिफिशियल और हाईली रिकमेंडेड बाय मिनिस्ट्री ऑफ आयुष एज वेल एज आवर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर जी। सो वो रेसिपी है काढ़ा। जी हाँ, काढ़ा। काढ़ा बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हमारे सामने हैं और मैं आपको फटाफट एक बारी बता देती हूँ। अब मैंने लिया है नींबू, लेमन, देन हमने 2 स्टिक लिए हैं दालचीनी की, काली मिर्च ली है मैंने यहाँ पे, और ये मैंने ली है इलायची, 4 इलायची ली है, 6 मैंने लौंग ली है, और ये ली है गिलोई। गिलोई हमारा एक प्लांट होता है जो कि एक इम्यूनिटी बूस्टर बोलता है इसको, और अगर ये आपके पास नहीं है, घर में अवेलेबल नहीं है, तो डोंट वरी, यू कैन स्किप दिस ऑल्सो। देन मैंने लिया है यहाँ पे जिंजर, देन मुनक्का लिया है मैंने यहाँ पे, मुनक्का और हनी, यू कैन टेक एनी ऑफ द इंग्रेडिएंट्स, और ये हमारे रेसिपी को बैलेंस करेगा, जो बिटरनेस होगी उसको बैलेंस करेगा। और ये टर्मरिक, हल्दी, और हमने कुछ लीव्स ली हैं तुलसी की। सो द नेक्स्ट स्टेप इज जस्ट टू क्रश ऑल योर इंग्रेडिएंट्स, और मैंने यहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट्स को क्रश कर लिया है, और हम एक एक करके इसको बॉइलिंग वाटर में डालेंगे। और मैं अब आपको ये बता दूँ कि ये काढ़ा अगर आपने हर दिन रोज पिया तो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा, प्लस कोविड-19 से आपको प्रिवेंट करेगा, एंड दिस इज 99% इफेक्टिव। ट्रस्ट मी, प्लीज इस काढ़े को जरूर ट्राई करिएगा। एंड अ पिंच ऑफ लेमन। बस अब हम इस वाटर को बॉईल करने के लिए रख देंगे, और यहाँ पे मैंने 1 to 1.5 लीटर का पानी का यूसेज लिया है, और अभी मैं हमें तब तक इसको बॉईल करना है जब तक ये पानी हाफ ना हो जाए। सारे इंग्रेडिएंट्स बॉइलिंग वाटर में डाल दिए हैं, और यहाँ पे मैंने 1 लीटर पानी लिया था, और हमें इसको तब तक बॉईल करना है जब तक ये पानी हाफ ना हो जाए। और अभी हमारा काढ़ा हाफ से भी कम रह गया, आप देख सकते हो, और अब ये एकदम तैयार। काढ़ा हमारा बिल्कुल रेडी है। मेरा आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप शेयर, लाइक करें ना करें, नो प्रॉब्लम, बट मेरा मेन मोटिव है कि मैक्सिमम लोगों को इस काढ़े को पीने को अपनी हैबिट बनानी है और अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना है। सो प्लीज़ बी सेफ, स्टे होम, स्टे सेफ।